अबे यार मैं खाना खाती हूँ। ओहो वाह, अरे क्या कर दिया बच्चू रामू के। अरे तूने क्यों तोड़ फेंका मेरा खाने वाला बर्तन गरीब आदमियों का। माँ मेरा बर्तन तोड़ दिया, क्या करूँ। अबे यार मेरी पत्नी क्यों रो रही है। इस रामू के बच्चे ने हमारे पीछे ही पड़ गया है। साला हम गरीब लोगों को क्यों सता रहा है। मेरे खाने वाली पत्नी का बर्तन तोड़ दिया है। आज इसके बाप को ही पता चलना चाहिए कि हमारे गरीब आदमियों के अंदर कितना हुनर होता है। चलो मैं जल्दी से हमारी पत्नी के लिए एक अच्छा सा खाने का बर्तन बनाता हूँ। इससे पहले आप ही अपने पापा या मम्मी से किसी में से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये बर्तन बनकर तैयार हो गया है। अब जल्दी से चलते हैं और हमारी पत्नी को इस बर्तन को दिखाते हैं। चलिए दोस्तों चलते हैं। कितना सुंदर बना है। ओहो क्या बात है, तूने तो बहुत ही कमाल का बर्तन बनाया। हा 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 हा।